आज भी हमारे इधर लेजेंडरी लोग आए दादा और समीर दजी के लिए जोरदार ताली हो जाए। दादा कैसे? बहुत अच्छा हूँ। अरे मैं आपकी बहुत बड़ी फैन है 90s से। अच्छा। कब से आप बोल रहे सासों की जरूरत है, सासों की जरूरत है। फिर एक दिन नाला सोपारा में आप शो पे आए थे ना, उधर भी मैं देखी, स्टेज पे बोलते सासों की जरूरत है। अभी भी पीछे खड़ी थी, बोलते सासों की जरूरत है। इतनी जरूरत मेरे को मालूम है आपको जरूरत है, तो मैं आपको सांसें देगी। क्या मतलब? सांसें देगी। अरे मतलब मैं इनके लिए सांसें लेकर आई है। कैसे? बुलाओ रे। ये ऋषभ की सांसें, वो मयंक की सांसें, वो अशोक की सांसें। अरे लेकिन मैं सासू की जरूरत नहीं बोला। यही सासों बोला। नहीं मैं यही सासों सुनी बोला। थी। नहीं अभी आप जी लो अपनी जिंदगी। इससे ये साबित होता है कि बाल सफेद होने से कुछ नहीं होता, बस मन में काला होना चाहिए। आज के बाद भाई मैं सांसों की जरूरत गाऊंगा ही नहीं कभी। नहीं अब जब जब गाया शो पे तीनों आ जाएंगे, मैं बता रही हूँ। आप एक मिनट, ये सांसें मैं भी इनको सांस देगी। हाँ आपके लिए टमाटो सांस, आपके लिए ग्रीन चिली सांस, सोया सांस। हाँ हमारे उधर रेडी है ना नाला सोपारा में इनका मोमोज का। अच्छा। हाँ इन लोग को सांस लगता है। थैंक यू वेरी मच। दादा आप लोग को मालूम है जब भी एंट्री करती मैं हमेशा डांस करती है। आज डांस नहीं की ना, आज दादा गाएंगे और मैं नाचेगी। क्या बात? हाँ सच्ची में मैं नाला सोपारा में कोरियोग्राफी भी करती है मैं। हाँ दादा मैं आप लोग को फायदे की बात बताऊं? क्या? बता। अभी मैं रास्ते में आ रही थी ना, मेरा 100 का नोट गिर गया। तो ये तो नुकसान हुआ ना। तो जिसको मिलेगा उसका तो फायदा होगा ना, उसके फायदे की बात बता रही। खैर सर कैसे है? सर मैं आपकी बहुत बड़ी फैन है सर। सर मेरे को दो ही चीजें पसंद है, खाने में पनीर जी और लिरिक्स में समीर जी। सॉरी दादा आपका बना नहीं है सर, राइमिंग में सानू में ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं मिल रहा था खाने का। सच्ची में, लेकिन आपको भी खुश करेगी। मानो या ना मानो, आई लव कुमार शानू। और सर बेटी के घर पे पहली बार आए, आप खाली हाथ आए सर। तो इनकी बेटी कब से हो गई? ए कैसी बात कर रहे रे, कैसे बोलता है तू? अरे कलयुग आ गया कलयुग। आजकल के जमाने में ले लोग पैसे के लिए रिश्ते तोड़ देते हैं। मैंने तो फिर भी रिश्ता जोड़े ला है। पैसों के लिए। अच्छी बात की ना सर मैंने? बहुत बहुत अच्छी बात की। बहुत तो अच्छी 1 करोड़ रुपया दो ना मेरे को। तेरे शर्म नहीं आती? आते तूने करोड़ रुपए मांगना शुरू कर दिया। हाँ तो क्या जाते जाते मांगती कोई देता है क्या मेरे को करोड़ रुपया? कितनी बार मांगा, किसी ने नहीं दिया मालूम है। पूरा मार्केट में करोड़ों का नुकसान हो गया मेरा। कितना मैं बोलती है जब से शो चालू हुआ है ना सर, 2 जनों का करोड़ों का नुकसान हुआ है। किसका? एक मेरा और दूसरा सिद्धू जी का। आप इंजॉय करो, मडेलैंड में एक और बंगला बनाओ आप। बट कुछ भी बोलो, वी लव अर्चना जी। अर्चना जी के लिए जोरदार ताली हो जाए। सर मेरे को ना आपकी वो वाली धुन बहुत पसंद है। कौन वाली? कौन सी? अंधाधुन। मैं ऐसा बीच बीच में फालतू बात भी करती है सर। अच्छा सर मैं लेकिन फालतू बात नहीं, सच्ची में बोलते आशी की पिक्चर आप लोग की आईली थी ना, हाँ। तो मैं ऐसा मतलब मेरा छावा है। छावा अंडरस्टैंड करते सर आप तो लिख छावा। छावा मतलब बॉयफ्रेंड। अभी इसको कहीं ना कहीं इस्तेमाल करूंगा। हाँ सर आपने उस हुआ है पिक्चर में से छावा छावा माहिया से छावा। मेरा ही गाना है वो। आपका गाना है? वो उसी का। हाँ वही गाने का छावा है मेरा। मुकेश है ना, तो आपका गाना सुनते हम लोग उधर जाते खंडाला में लॉन्ग ड्राइव पे। बाइक से कार से जाती कैसे? नहीं हम लोग डुक्कर पे बैठ के जाते हैं। हाँ सर सच्ची में। लॉन्ग ड्राइव। हाँ अब मेरा छावा है ना सर, उसका सुअर धोने का काम है नाला सोपारा में। डुक्कर वॉशिंग सर्विस है। तो हम लोग क्या करते हैं, ऐसा 2 डुक्कर है ना, उसके बीच में ऐसा लकड़ी का फट्टा डालते हैं और डुक्कर का रथ बना के उस पर बैठ के जाते हैं उधर। हाँ उधर हम लोग बहुत गाना वीना भी गाते हैं। डुक्कर डुक्कर ए डुक्कर डुक्कर। सर आपके पास बड़ा बड़ा गाड़ी रहेंगे, आप तो इतने बड़े स्टार हैं, लेकिन कभी ट्राई करो सर, डुक्कर पे आप जाएंगे ना, ड्रिंक एंड ड्राइव में कोई नहीं पकड़ते। सच्ची बोलती है मैं। एक दिन ना आरटीओ वाले ने सर पकड़ लिया हमको, बोला इसका चालान काटना पड़ेगा। मैं डुक्कर का पूंछ उठाई, मैं बोला ले इसका नंबर नोट कर गाड़ी का। फिर मैं उसका मुंह खोल के दिखाई, देख बोनेट, देख गाड़ी का बोनेट चेक कर। वो लोग तो ऐसा डर गए सर। मुंह से मेरे को याद आया,
आप तो कितना अच्छा मुखड़ा बनाते हैं सर, मेरा मुखड़ा अच्छा बनाओ ना सर थोड़ा। ए पागल है वो, गानों के मुखड़े बनाते हैं। तेरे को गाने के बारे में पता है कुछ? मेरे को गाने वीने के बारे में सब पता है। क्या? सर ने 3,500 गाने लिखे ले और इन्होंने 20,000 से ज्यादा गाने गा लिए है ना, जोरदार ताली हो जाए। सर मेरे को ना आप नाला सोपारा में लड़की लोग बहुत परेशान है आपसे। क्यों? उधर बहुत कंफ्यूज किया इन लोगों ने लड़की लोग को। कैसे? ये ना लड़की लोग को बोलते हैं लड़की बड़ी अनजानी है, तो वो खुश हो जाती है। फिर बोलते तुमसे मिलने को दिल करता है, तो लड़की मिलने आती है तो बोलते सोचेंगे तुम्हें प्यार करे के लिए। ये क्या बात है? अच्छा सर वो भी गाना मेरे को समझ नहीं आया सर आपका। कौन सा गाना? आप बोलते हैं धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना। क्यों आपने हॉल में साबुन का पोछा मारे लाई जो धीरे धीरे आना? इन्होंने लिखा है। नहीं, मेरा नहीं, मेरा लिखा हुआ नहीं है। इनका लिखा हुआ है। अच्छा समीर जी, सर आप तो हर सिचुएशन पे गाने बनाते हैं। आपने होली दिवाली, दिल टूटना दिल जुड़ना, इस पे गाने बनाए ले। कभी झगड़े विगड़े पे बनाओ ना। मैं आपको सिचुएशन देती है सर। मेरा ना वो मुकेश छावा एक दिन बाहर चला गया था, तो मेरा जो फ्रेंड है मोहित, हाँ। उसके साथ मैं घर पे चिल मार रही थी। चिल मतलब? चिल क्या होता है? तेरे को चिल का मतलब नहीं मालूम है क्या? नहीं। अरे चिल मारी मतलब मैं उसके सर पे तेल लगा रही थी, वो मेरे सर से जुए निकाल रहा था। ऐसा हम लोग उधर चिल मारते। तो मैं चिल मार रही थी ना सर, तो मुकेश अचानक से बीच में आ गया और उसने हमको गंदे हाथों पकड़ लिया। गंदे हाथों? मेरा तेल लगा था ना हाथ पे, ऐसा गंदे हाथों। फिल्मों में तो रंगे हाथ होते हैं, हमारे गंदे हाथ रहते हैं, मसाज वाली है ना मैं। तो मेरे को उसने ऐसा पकड़ लिया, मेरा बाल पकड़ा और डुक्कर का पूंछ पकड़ के ऐसा मुंह पे मार दिया। इस सिचुएशन पे गाना चाहिए सर। मुझे तुमको 1 साल का वक्त देना पड़ेगा इसको लिखने का। 1 साल का वक्त? 1 साल बाद आप मेरे को लेटर लिखिएगा। सपना ब्यूटी पार्लर, नाला सोपारा, 420 नंबर। ठीक है सर। मेरा ना पेट का आलम मुझे आपको बताना था। पेट का नहीं, दिल का आलम होता है। नहीं मेरा पेट खराब है, मैं पेट का ही आलम बताएगी सर। अरे आलम से मेरे को याद आया, मेरे को आलम भाई को फोन करना था। हेलो सलाम वालेकुम आलम भाई। हाँ सुबह 6 बजे का आलम लगा दो। हाँ ठीक है। क्या देख, अरे डुक्कर लोग को वॉक पे ले जाना रहते हैं ना हम लोग को। होगी तेरी बात है? ऐसे कैसे हो गई? जब तक अपने धंधे का बात नहीं करेगी कैसे चलेगा? मसाज पार्लर है सर हमारा। वी हैव मसाज पार्लर। हमारे पास मसाज रहता है अलग अलग टाइप का। आपके लिए हमारे पास 90s का आशिकी मसाज है। इसमें क्या होता है? उसमें क्या करते हैं सर, हम लोग कस्टमर को ऐसा तेल लगाते हैं और फिर 2 बेवड़े बुलाते हैं। वो 2 बेवड़े ना 90 का पैक लगाते हैं और फिर एकदम आशिकी मूड में आके मसाज करते हैं। ऐसा टाइप का मसाज रहता अरे है। क्या बात है। आपके लिए तो स्पेशल। सिंगर लोग का क्या बोलते हैं इधर? वोकल बोलते हैं ना सर। वोकल। हाँ हमारे पास वोकल मसाज है सर। उसमें क्या है? उसमें क्या कस्टमर को तेल लगाते हैं सर पहले, फिर हम लोग मेन्यू मंगाते हैं, फिर बोलते हैं कौन सा मसाज करवाएगा? वो बोलता है ये वाला। हम कहते हैं वो कल करेंगे। ऐसा रहता है। अच्छा सर मैं ना आपको एक जादू दिखाएगी आज। मैं मैजिक भी सीखी है। अच्छा। हाँ आप लोग ऐसा सपने अपने आते हैं आपको? आते जब हैं। सोते सपना तो आते ही है। हाँ। तो आपने सपना आते ही देखा है ना? आज आप सपना जाते ही देखोगे। ये देखो।